अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब। ये हमारे पास वाटा मैकेनिकल कीबोर्ड जो कि ये है RGB K850 RGB और ब्लू स्विच इसमें ये है, या ये यहाँ कुछ हमें पता नहीं चल रहा कि ये ब्लू स्विच में या रेड स्विच में ना जो है इसका वेबसाइट पे इसकी कोई अपडेट है कि ये ब्लू स्विच में आ रहा है या रेड स्विच में आता है। तो इसकी हम अनबॉक्सिंग करने लगे और इसको हम ओपन करते हैं। ओके ये हम अनबॉक्सिंग देसी तरीके से कर रहे हैं। ये हमारे पास आया ये कीबोर्ड। तो बॉक्स को रखते हैं ज़रा साइड पर, और ये आया एक बहुत प्यारा सा एक ज़बरदस्त कीबोर्ड, काफ़ी हैवी कीबोर्ड है जो कि आपको एंड में बताऊंगा इसकी क्या प्राइस है। ओके यहाँ हमें मिल रहे हैं एक और वही बॉक्स रेड ड्रैगन की तरफ से, मैकेनिकल गेमिंग स्विचेस। इसको ओपन करके देखते हैं इसमें क्या है। ओके इसमें जो हमें मिल रहा है, ओके ये हमें मिल रहे हैं एक स्विचेस। ब्लू स्विच है, 2 ब्लू स्विच हैं, 2 रेड हैं, 2 ब्राउन हैं और ब्लैक। तो रेड के टिक है, रेड भी नॉर्मल, ब्लैक भी नॉर्मल और रेड स्विच भी, ब्राउन स्विच भी जो है आप देखें कुछ ख़ास डिफरेंस नहीं है। अगर मैं वीडियोस देखता हूँ कि रेड मैकेनिकल कीबोर्ड है, इनकी भी आवाज़ होती है, इनका भी साउंड क्लिक का, लेकिन देखें एक ब्लू का एक अलग ही साउंड इफेक्ट है। तो इनको रख देते हैं साइड पर। यहाँ हमें मिल रहा है एक ये, आई डोंट नो ये क्या चीज़ है, अगर किसी को पता है तो प्लीज़ कमेंट करके बता दीजिएगा ये क्या चीज़ है। और हमें मिल रहा है एक ये की एग्जैक्टर, कि हम की को अपने निकाल सकते हैं। ओके और ये हमें मैनुअल बुक मिल रही है, और इसको भी हम साइड पे कर देते हैं। ये हमारा यहाँ है लैपटॉप, और इसको सेटअप करते हैं कीबोर्ड को। और ये सॉफ्टवेयर ऑपरेटेड है। ये हमारा लैपटॉप ऑन हो गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और ये हमारा प्लीज लाइट ऑफ, ये आप देख सकते हैं, अमेजिंग। इसके लाइट इफेक्ट्स हम कैसे चेंज कर सकते हैं। ओके ये देखें, हम इसको डिम कर ली लाइट, ये डिम लाइट है सबसे। और ये हमारी इतनी डार्क लाइट हमारी। ओके फंक्शन की से हम होम से इंसर्ट से हम लाइट चेंज कर सकते हैं, लाइट इफेक्ट मोड होम बटन से हर चीज़ को मैं अलग अलग कर सकते हैं। ओके अब प्लीज़ लाइट ऑन। और सॉफ्टवेयर ऑपरेटेड भी है, जिसको हम आपको सॉफ्टवेयर ऑपरेट करके मैं आपको दिखाऊंगा बाद में। और इसकी जो अच्छा, यहाँ से आप इसको वॉल्यूम अप वॉल्यूम डाउन कर सकते हैं। और ये फंक्शन की आपकी लाइट ऑन हो गई, कैप्स लॉक ऑन हो गया, और कैप्स लॉक या आपका फंक्शन की से हम इसको
हमने जो है विंडो की डिसेबल कर दी है, ये विंडो की डिसेबल हो गई है। ओके, आई होप यू लाइक दिस वीडियो। और ये एक मैंने गेमिंग कीबोर्ड के लिए लेना था, जो मुझे ये अब जो है लॉकडाउन की वजह से रेड स्विच और ब्राउन स्विच के अंदर बोर्ड मिल नहीं रहा था कीबोर्ड कोई, तो मुझे ये अच्छा लगा। तो मैं कहती गेमिंग तो मैं करता नहीं हूँ, कभी कभार पबजी खेल ली तो खेल ली, वरना आई डोंट लाइक गेमिंग्स, तो गेमिंग पर्पज़ के लिए तो लिया ही नहीं है। और वाह, ये तो मैं बताना ही भूल गया अहम बात, आपके यहाँ आपको एजिस पे भी लाइट देखने को मिल रही है, इसके यहाँ आपके एजिस पे भी, और इसका लाइट इफेक्ट में आपको, और ये फंक्शन की से हमने लाइट चेंज करनी है तो इंसर्ट के, तो आपको उसके एजिस पे भी लाइट इफेक्ट अच्छा देखने को मिल रहा है। वॉल्यूम कंट्रोल है आपका। और इसकी प्राइस पाकिस्तानी मार्केट में मैंने जो ली है आज की डेट में, आज जो है 6 तो 1 जून प्राइस 2021 में, आज मैं इसकी प्राइस जो मुझे लिए, मैंने जो मार्केट से पड़ा है 8500 रुपीज़ का, ये मुझे ये मैंने बाइक किया है। तो रेड ड्रैगन की तरफ से बहुत प्यारा कीबोर्ड है। का व्यू ये आपके सामने है। आप अलग अलग अपनी प्रोफाइल सेट कर सकते हैं, प्रोफाइल 1, प्रोफाइल 2, प्रोफाइल 3। तो प्रोफाइल 1 के अंदर हम जाएं तो यहाँ पर मुझे लाइटिंग इफेक्ट्स मिल रहे हैं। आप अलग अलग कीज़ पे अलग अलग लाइट दे सकते हैं। यहाँ पर आप देखें, आपके सामने है बिल्कुल, यहाँ से आप इससे वॉल्यूम चेंज कर सकते हैं। और इवन डैट अगर आप इसके ये कीज़, ये वाला आपको की नज़र आ रहा होगा, ये वाला इस की को अगर आप प्रेस करते हैं एक बार, तो इससे आप अपना वॉल्यूम कंट्रोल कर सकते हैं। अगर ये ऑन हो जाएगा, ये लाइट, इस पर लाइट आ जाएगी, इससे आप लाइट की ब्राइटनेस को कम कर सकते हैं और ज़्यादा कर सकते हैं। इस बटन को आप दोबारा प्रेस करेंगे तो उससे आपका वॉल्यूम कंट्रोल होगा। ओके, तो कोस्टल पे आप जाएंगे, मुझे यहाँ डिफरेंट यू के बटन पे अलग स्लाइड देनी है, मैं कलर पे जाऊँगा और यहाँ मैं इसको कर दूँगा ग्रीन। तो यहाँ पर एक अलग लाइट का मेरे पास इफ़ेक्ट आ जाएगा। ओके, तो लाइटिंग इफेक्ट्स, गो विद स्ट्रीम, और ये आपके पास तमाम आप जो एक मैकेनिकल कीबोर्ड के अंदर जो लाइटिंग इफेक्ट देखना चाहते हैं वो सारे आपको इसमें मिलेंगे और बहुत ज़बरदस्त आपको इसमें मिलते हैं। तो मेरा जो फेवरेट है वो तो यही है कि मैं जब भी किसी, ये मेरा फेवरेट एक है और ये है, और सबसे ज़्यादा जो मुझे पसंद है वो यही है। यही मेरा कीबोर्ड सारा दिन इस पर चलता रहता है। इसको मैं यहाँ कर देता हूँ अप्लाई और कंफर्म। ठीक है, आप यहाँ पे इसकी स्पीड भी कर सकते हैं, कम और फास्ट लो भी कर सकते हैं।